अब ब्रीडिंग का टाइम बहुत कम है, ये आखिरी जोर चल रहा है गर्मियों का। इसके बाद इंशाल्लाह ताला एक बारिश होगी और सारा मौसम चेंज हो जाएगा। तो जिस भाइयों ने गोल्डन चांस है, जिसने अब बर्ड बाय करना है वो बाय कर सकते हैं, लेकिन अच्छे ब्रीडर से लें जिसने बर्ड को प्रिपेयर किया हो ब्रीडिंग के लिए। हमेशा उनसे बर्ड लें ताकि आपके पास भी अच्छी ब्रीड आए। और मेरी पुरानी वीडियोस में भी एक्सप्लेन किया गया है, आप वो भी जाके देखें कि प्रोटीन का लेवल, मल्टीविटामिन्स, मिनरल्स किस तरह आपने अपने बर्ड को देनी होती हैं तो आपके पास अच्छी ब्रीड आती है। ये सीजन इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा गुजरेगा। आप मुझे फॉलो करें टिकटॉक के ऊपर ताकि मेरी नई से नई वीडियो सबसे पहले आपको मिले। अस्सलाम वालेकुम।